जरियाब भाई लाहौर से हाफजाबाद आ रहे थे कि रास्ते में हुआ क्या कि इनकी ये गाड़ी सिविक एक्स रास्ते में कड़ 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 की आवाजें आना शुरू होगी। मैं एक चीज आपको बताता चलता हूँ, ये अचानक आवाजें नहीं आती, ये आवाजें अक्सर तब आती हैं जब आपकी गाड़ी जो है वो एक खास लिमिट पूरी कर ले। एक्सल वगैरह एक चीज की लिमिट होती है, जैसा कि आजकल इंसान लिमिट है, इसी तरह हर पार्ट्स की लिमिट है। इस पार्ट्स की भी लिमिट खत्म हो गई और खत्म होने के बाद जब जरियाब भाई मोटरवे से आ रहे थे तो रास्ते में आवाज आई एक्सल से, जो कि पहले भी आ रही थी थोड़ी थोड़ी, लेकिन उस वक्त आवाज बढ़ गई। हुआ क्या, इनकी गाड़ी की एक्सल चेक करवाता हूँ, आपको आवाज सुनिएगा। ये अंदर से टूट गए, आउटर दोनों और अंदर से ये भी। इन्होंने अलशीफ ऑटो पे, ये मेरे पास आते हैं आगे भी, और ये हमारे बड़े अच्छे कस्टमर हैं, कस्टमर नहीं भाई हैं हमारे। हमने इनकी गाड़ी एक्सल कट से मंगवाए हैं, जो गाड़ियां कटी हुई आती हैं बाहर से, उनसे हमने ये एक्सल खुलवाए हैं। ये एक्सल आप हालत चेक कर सकते हैं, अभी तक इसके स्टिकर जो हैं वो भी नहीं उतरे। और ये अभी हम इस गाड़ी के अंदर एक्सल डाल रहे हैं, गाड़ी के अंदर कोई वाइब्रेशन बाकी नहीं रहेगी, कोई एक्सल आउटर के अंदर सीवी जॉइंट के अंदर कोई आवाज बाकी नहीं रहेगी। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी के अंदर अगर मसला आ रहा है तो आप अलशीफ ऑटो के नंबर पर रब्ता करें। अलशीफ ऑटो के ये फैलक्शन।